गुड मॉर्निंग गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दिखाते हैं आपको आज का व्लॉग। तो हमारी गाड़ी के टायर हो चुके हैं पुराने और अब हम जा रहे हैं नए टायर डलवाने। तो चलिए दिखाते हैं आपको आज का व्लॉग और करवाते हैं गाड़ी के टायर चेंज। तो आपको इस तरह से कुछ ये खींचे, ये टायर पुराने हो चुके हैं और चलते हैं अभी ये दोनों ही चेंज करवा के आते हैं। ये देखिए, तो आगे वाले तो हमने डलवा लिए थे नए, ये दोनों ही नए हैं जी और पीछे वाले डलवाने हैं। तो चलो चलते हैं, दिखाते हैं फिर आपको ये वीडियो गाड़ी के टायर चेंज करवाने की। साथ में मेरे जा रहे हैं पापा, हम दोनों जा रहे हैं और चलते हैं। अब करते हैं गाड़ी अनलॉक, दिखाते हैं आपको। ये अनलॉक खोलते हैं इसको गाइस। ये मैं आ गया गाड़ी में और लगाते हैं सेल्फ। ये भी गाड़ी साफ करते हैं बंद और बैक गियर, चलते हैं गाड़ी बैक। ये देखिए शीशे में आप, अब इस ये पे देखते हैं। ये देखिए, अब करते हैं आगे। ये देखिए आगे कुछ इस तरह से। ये करो दरवाजा बंद। ये पापा को बिठाते हैं फिर आगे। हाँ हाँ बैठो, आ जाओ आ जाओ। चलो करो बंद। तो ये गाइस हम गाड़ी में बैठ चुके हैं, तो चलते हैं टायर डलवाते हैं और फिर दिखाते हैं आपको आगे की वीडियो और कहाँ हमें बेस्ट प्राइस मिलता है। चलते हैं देखते हैं और आपको भी दिखाते हैं। करो वीडियो एंजॉय, ठीक है जी। ये डाल लेते हैं फर्स्ट गियर और चलते हैं जी। ये देखिए गाइस सामने कितनी अच्छी लोकेशन है। ये देखिए, ये देखिए गाइस अभी हम पहले पंप पे जाएंगे, वहाँ से हवा भरेंगे। पिछले टायर में हवा कम है, हवा भरते हैं पिछले वाले टायर में। फिर चलते हैं जी। बढ़िया, यहाँ फिल करते हैं हवा पिछले टायर में, करते हैं बंद। ये खोलते हैं यहाँ से और यहाँ करते हैं ऑन। देखते हैं इसमें अभी करते हैं मोर, करते 35। ओके, इसको लेते हैं और करते हैं फिल। ये देखिए गाइस लगाते हैं यहाँ। इसको करते हैं बंद। चलो आगे हम गाड़ी में मारते हैं जी अगेन सेल्फ, करते हैं बंद और डालते हैं बैक गियर, चलते हैं जी। यहाँ से लेंगे यू टर्न। चलते हैं जी, चलते हैं जी सीधे बाज़ार और दिखाते हैं फिर आपको। ये देखिए गाइस हम जा रहे हैं, बस कुछ ही देर में हम पहुंच जाएंगे, फिर दिखाते हैं आपको
यहाँ पे हमें बेस्ट प्राइस मिलेगा, वहीं से हम टायर डलवाएंगे। और ये इस तरह से मेरे साथ बैठे हैं पापा और जा रहे हैं अभी हम। ये देखिए गाइस, हम ममून पहुँच चुके हैं और यहीं पे सारे ही टायर्स की शॉप्स हैं और पता करते हैं यहाँ पे कहाँ हमें बेस्ट डील मिलेगी। ये देखिए गाइस, यहाँ पे ममून में हम पहुँच चुके हैं और यहाँ पे सारे ही कार शोरूम्स वगैरह यहीं पे हैं और कार एसेसरी की शॉप्स भी सारी यहाँ पे है। और ये पहली दुकान हमें दिख चुकी है, स्पीडवे। अभी यहाँ से पूछते हैं हमें क्या डील मिलती है। ये सामने स्पीडवे टायर्स, और ये है सामने स्पीडवे, इनसे पूछते हैं जी क्या डील है। ये गाइस, हम उतर चुके हैं, पता करते हैं यहाँ पे टायर्स का। इस शॉप पे स्पीडवे पे आ चुके हैं हम वहाँ पे। अच्छा अच्छा, अपोलो मतलब 5900 दे। अच्छा अच्छा, ठीक है। गुडियर का भी है क्योंकि ये नाल पहले गुडियर दी है ना। गुडियर का टायर पहले अच्छा नहीं हुआ। अच्छा, गुडियर के टायर तो ना गड्डी हिलती रहती है, स्टेबिलिटी नहीं फुल जाता है स्टोन। और ये थोड़ा सुपीरियर टायर है और देखते हैं यही डलवाते हैं। और एक है वो हमारे पास सीएट और एक है अपोलो, और ये क्वालिटी वाइज थोड़ा सा सुपीरियर है ब्रिजस्टोन। ये देखिए गाइस, अभी हम डलवा रहे हैं ब्रिजस्टोन के टायर। और ये जो हमारे पहले वाले हैं इसको खोल के करेंगे पीछे, और पीछे वाले जो है उसमें डलेंगे नए, और दिखाते हैं फिर आपको। ये देखिए गाइस, ये है जी स्पीडवे, और यहाँ पे हम आए हैं अपने गाड़ी के टायर चेंज करवाने। और ये भैया कर रहे हैं चेंज, और दिखाते हैं। ये इस तरह से कुछ इनका शोरूम है। यहाँ पे अलॉय व्हील्स वगैरह, न्यू अलॉय व्हील्स की इनके पास डिस्ट्रीब्यूशन शिप है। और ये सामने इस तरह से कुछ, ये देखिए गाइस, इस तरह से कुछ जैक लगा दिया गाड़ी को। अभी यहाँ से व्हील्स खोलेंगे और इसको करेंगे हम पीछे, और वो जो पीछे वाले हैं वो पुराने हैं, वहाँ पे चढ़ेंगे नए टायर, उसको करेंगे हम आगे। करो करो भाई, कोई गल। ये देखिए गाइस, ये है सामने अलाइनमेंट की मशीन, और ये सारा स्टॉपर सिस्टम है। और ये टायर उतार दिया। ये गाइस हमारे ब्रिजस्टोन के टायर। ये देखिए गाइस, ये है जी व्हील बैलेंसिंग मशीन, और यहाँ पे होता है टायर का बैलेंस चेक करते हैं और फिर लगाते हैं जी वेट। ये देखिए इस तरह से कुछ भैया लगा रहे हैं। ये इस तरह से सामने डिस्प्ले है, इनको पता चल जाता है किस साइड में कितना वेट लगना है, उस हिसाब से ये वेट लगाते हैं। ये होते हैं जी वेट। ये सामने वेट, सारे ही वेट पड़े हुए हैं, 10 ग्राम 5 ग्राम। ये देखिए जी, ये देखिए गाइस, नए टायर फिटिंग हो रहे हैं इस तरह से मशीन से कुछ। तो ये भैया कर रहे हैं फिटिंग। ये देखिए गाइस, अभी इसमें हवा भरी जा रही है। हवा भरने के बाद इसको लेके जाएंगे बैलेंसिंग मशीन पे, और वहाँ पे इसका बैलेंस चेक करेंगे, दिखाते फिर आपको। ये देखिए गाइस, अभी नए टायर की यहाँ पे बैलेंसिंग करेंगे, और ये सामने डिस्प्ले है, इस डिस्प्ले पे आया था कहाँ वेट लगना है। और ये देखिए गाइस, ये आ गया सामने। ये अभी लगा रहे हैं बैलेंस। ये देखिए परली तरफ लगेगा 10 ग्राम। ये देखिए जी, ये आ गया बिल्कुल ओके। ये देखिए, ये हो गया व्हील बैलेंसिंग ओके, ठीक है। ये देखिए गाइस, एक हमारा ब्रिजस्टोन का लग चुका है, और जो आगे नए थे वो हमने पीछे करवा दिए। ये भी नए हैं गाइस, और तो जो आगे थे इनको हमने पीछे करवा दिया, और ये ब्रिजस्टोन के नए लगवाए हैं वो आगे लगा दिए। ये देखिए कुछ इस तरह से फिट हो रहे हैं, ठीक है जी। ये कर रहे हैं भैया फिट। ये देखो गाइस, अभी गाड़ी मैंने यहाँ पे लगा दिया। अभी होगी जी अलाइनमेंट, और इसकी अलाइनमेंट चेक करेंगे कि चारों टायरों की अलाइनमेंट सही है कि नहीं। और ये इस तरह से कुछ, देखिए गाइस, ये इस तरह से कुछ लगा दिए अलाइनमेंट के लिए। और सामने वो है जी हम मशीन, और वही अलाइन करेगी चारों व्हील्स को। ये इस तरह से कुछ
देखिए एक ये अलाइनमेंट की मशीन यहाँ भी लगा दिया और वो सामने डिस्प्ले पे चेक करेंगे अब इसकी अलाइनमेंट। ये सारा ही गाइस कंप्यूटराइज्ड होता है और ये इस तरह से कुछ करेंगे इसकी अलाइनमेंट चेक, दोनों टायरों की, चारों टायरों की अलाइनमेंट चेक करेंगे। ये देखिए गाइस ये है जी अलाइनमेंट वाली मशीन और यही चारों व्हीलों की अलाइनमेंट बताएगी कि जो चारों टायर हैं आगे और पीछे वाले एक ही पोजीशन में है कि या उनकी अलाइनमेंट आउट है, और यही मशीन बताएगी। और ये इस तरह से कुछ गाड़ी यहाँ पे पार्क हो चुकी है और वो दोनों इस टायर पे और परले वाले टायर पे ये लग चुका है अलाइनमेंट वाली मशीन, और ये इस तरह से कुछ होगी अलाइनमेंट। मैसेज तो आ रहा हूँ थोड़ी देर जी। अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है, मैं तो फोन करके पूछ लांगा आगे पूछना भाई इन्हों कोई गुंजाइश है? बिल्कुल सही लग रहा है। पैंट सोनी होएगा राउंड फिगर पैंट तो नो पूछो। हाँ कोई गुंजाइश? ये कई जड़ा रेट ला ना 33-3400 का दे दे। अच्छा ये चलो ये तो 33 हो गया ना, ये भैया कहते मैं बैलेंसिंग भी करवा देंगे और अलाइनमेंट दिती ना उन्होंने दो फ्री करा देते ना ਤੁਹਾਡੇ टायर। अच्छा बिल्कुल जायज पैसे लगे लेकिन कोई कमाई नहीं कर कोई सौदा। देते हैं पेमेंट अंकल जी को। ये लो अंकल जी, ये आ चुका है हमारा बिल और ये जी 6300 और व्हील बैलेंसिंग और अलाइनमेंट के इसमें ऐड नहीं है और टोटल बिल हमारा बना है 6800। हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी। ये देखिए जी, ये देखिए गाइस ये है हमारा जॉब कार्ड, इसमें आ गया हमारा व्हील बैलेंसिंग और अलाइनमेंट और टोटल अमाउंट बना हमारा 68 और 100 रुपीज़ का हमें मिला रिगार्ड। 6700 देना हमने पे करना है। चलो जी ये आ गया हमारा बिल, ये डल चुका है टायर इस तरह से कुछ, और वो सामने है जी हमारी गाड़ी ओके हो चुकी है। चलते हैं फिर दिखाते हैं आपको। तो गाइस फाइनली गाड़ी हमारी तैयार हो चुकी है, तो चलते हैं अभी हम घर के लिए, करते हैं अनलॉक, चलते हैं जी। ठीक है जी ठीक है जी, इस तरह से चलते हैं गाइस। अब हम ये देखो फाइनली गाइस हम घर पहुंच चुके हैं और टायर हमने करवा लिए चेंज गाड़ी के, और गाड़ी मैंने कर दी है पार्क। वो देखिए इस तरह से कुछ लगा दी गाड़ी। और राबिया, और ये राबिया ने मंगाए थे स्प्रिंग रोल, और ये है जी पापा इधर, ये कर रहे हैं गेट बंद। और ये देखो ये आए हम रहे हैं स्प्रिंग रोल राबिया के लिए। देखो स्प्रिंग रोल तूने बोला था ना। हाँ और आजा आजा, ये हम राबिया के लिए लाए हैं स्प्रिंग रोल। देखिए इसमें हमें कुछ, और ये आ रही है राबिया, आजा चलो अब चलते हैं। किधर आजा आजा। ये देखो ये है जी राबिया के स्प्रिंग रोल, देते हैं राबिया को, ये लो और बैठ जा। भाई ये थी आज की हमारी वीडियो जिसमें मैंने आपको दिखाया कि मैंने अपनी गाड़ी के टायर चेंज करवाए। ठीक है, और बताना गाइस आपको कैसी लगी ये वीडियो। तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।